Guys, welcome to Guru Mantra Special Practice Series. Today's practice session will be on enzyme kinetics. Before starting, here's an important information for you guys. In case you are interested, you can connect with me through my Telegram channel, जिसका नाम भी Guru Mantra है. Daily मैं वहाँ पर कुछ questions practice के लिए देती हूँ. There are some important notes, links and books too. You are interested, so these steps, download Telegram app from the store. First, you need to install it. Search Guru Mantra, that is GURMAN. Afterwards, you yourself can get the channel. Okay, so guys, before starting, the basic instructions in case you are new, total marks 20 marks ka aaj aapka live test. एंजाइम्स के ऊपर भी क्वेश्चन है, एंजाइम काइनेटिक्स रिलेवेंट ज्यादा क्वेश्चन. ईच क्वेश्चन इज ऑफ 2 मार्क. नेगेटिव मार्किंग इज डेफिनेटली देयर. अगर आप गलत करते हैं तो 0.5 आप डिडक्ट करेंगे. पेन एंड नोटबुक अपने पास रखिए, सो दैट अगर आपको कुछ कैलकुलेट करना है या कुछ लिखना है वो चीज आप लिख सकें. क्वेश्चन जो है टाइम बाउंडेशन के साथ प्रेजेंट है. हैव 1 मिनट टू आंसर ईच क्वेश्चन. प्लीज बी ऑनेस्ट विद योरसेल्फ. लास्ट में टोटल स्कोर जरूर पोस्ट कीजिएगा कमेंट बॉक्स में आफ्टर कंप्लीट टेस्ट. एंड जो भी रेलेवेंट एक्सप्लेनेशन होगी क्वेश्चंस की एट द एंड में दूंगी. लास्ट में आप वीडियो पॉज करके भी देख सकते हैं एंड अगर आपको दोबारा देखनी डेफिनेटली आप दोबारा ही. प्लीज मेक श्योर ऑनेस्टली आप करें. चैट बॉक्स में जो दूसरे स्टूडेंट्स आंसर करते हैं आप वो ना देखें, चाहे तो आप उसको हाइड भी कर सकते. अपनी कॉपी में आप अपना करेक्ट आंसर लिखें आपको ठीक लगे. ऑल द वेरी बेस्ट एवरीवन, लेट्स स्टार्ट. ओके, हियर इज द वेरी फर्स्ट क्वेश्चन. वन ऑफ द एंजाइम्स इन्वॉल्व्ड इन ग्लाइकोलाइसिस एल्डोलेज रिक्वायर्स जिंक आयन फॉर कैटालिसिस. अंडर कंडीशन ऑफ जिंक डेफिशिएंसी व्हेन द एंजाइम मे लैक जिंक इट वुड बी रिफर्ड टू एज what? Okay, moving to the next question. The concept of induced fit refers to the fact that okay guys, moving to the next question. Which of the following statements about a plot of V0 versus substrate for an enzyme that follows Michaelis-Menten kinetics is false?
Okay, guys, moving to the next question. Michaelis and Menten assumed that overall reaction for an enzyme catalyzed reaction could be written as this. Using this reaction, the rate of breakdown of enzyme substrate complex can be described by what expression? Okay, guys, moving to the next question. Both water and glucose share an OH that can serve as a substrate for a reaction with the terminal phosphate of ATP catalyzed by hexokinase. Glucose, however, is about a million times more reactive as a substrate than water. What is the best explanation for that? Okay, guys, this is somewhat big question, so you can take 30 seconds extra and your time starts now. Okay, guys, please stop. Moving to the next question. Enzyme catalyst. Okay, guys, moving to the next question. Sigmoidal plot of substrate concentration versus reaction velocity may indicate what?
Okay, guys, moving to the next question. The kinetic effect of purely competitive inhibitor of an enzyme. Okay, guys, moving to the next question. In reversible non-competitive enzyme activity inhibition, what actually take place? Okay, guys, moving to the next question. In enzyme kinetics, KM implies what? Okay, please stop everyone. Here is the answer key. I'm giving you 1 minute. Please check your answer and mention your scores in the comment section below. Okay, guys, please stop and mention your score in the comment section. Please like the session if you so, and आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, because मैं सारी की सारी यूनिट से रेलेवेंट, इंपॉर्टेंट टॉपिक से रेलेवेंट बहुत सारे प्रैक्टिस सेशंस आप लोग के लिए लेकर आने वाली हूँ. दिस इज अ बेसिक सीरीज, बट वी विल डू एन एडवांस सीरीज टू. मेक श्योर आप बेल आइकन को जरूर प्रेस करें सो दैट नोटिफिक आपके पास जाती रहे. इन केस यू हैव एनी डाउट्स आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं. एंड कल के टॉपिक के बारे में मैं बात करूं,
या विटामिन से भी जो है क्वेश्चंस काफी आने लगे हैं अलग अलग एग्जाम्स में, तो डेफिनेटली एक प्रैक्टिस सेशन विटामिन पर भी कंडक्ट, रेलेवेंट एक्सप्लेनेशन ऑफ ईच क्वेश्चन ऑफ द सेशन। यहाँ पर आप देख सकते हैं देर आर डिफरेंट लाइक एक्सप्लेनेशन जो है मैंने दी है, एंड अगेन आप देखें तो लाइक बीच में कुछ क्वेश्चन थे डायरेक्ट इक्वेशनल क्वेश्चन थे, वहां पर आपको इक्वेशंस बतानी थी, वो चीज भी यहाँ पर मैंने मेंशन की हुई है, आप देख सकते हैं। अगेन बोल्ड लेटर्स में जो भी लिखा हुआ है दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू रिमेम्बर इट। नेक्स्ट अगर आप बात करें सेवेंथ एट्थ नाइन टेंथ की, इसमें भी जो है अगेन कॉपरेटिव बाइंडिंग से रेलेवेंट है, जिसका बेस्ट एग्जाम्पल आप ग्लोबिन से रेलेवेंट, मेक श्योर इसको भी आप गो करें बिकॉज इसका भी जिक्र काफी बार। सो गाइस थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड अटेम्प्टिंग दिस प्रैक्टिस। डोंट बी बेटर, डोंट बी द सेम, बी बेटर, कीप लर्निंग, कीप इम्प्रूविंग। मिलेंगे अपने अगले सेशन में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। थैंक यू सो मच एवरीवन, सून।